कैसे हो मेरे पढ़ाकू? बढ़िया। पढ़ाई कर रहे हो क्या? लास्ट लेक्चर देखा था, द मूविंग कोयल गैल्वेनोमीटर। आज गैल्वेनोमीटर टॉपिक में आगे बढ़ेंगे। टुडे वी आर गोइंग टू कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर। सो हाउ कैन वी कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर? एज आई हैव डिस्कस्ड लास्ट टाइम, डायरेक्टली वी कैन नॉट टेक गैल्वेनोमीटर एज एन एमीटर। सम मॉडिफिकेशंस आर रिक्वायर्ड। एंड व्हाई दैट मॉडिफिकेशंस आर रिक्वायर्ड, विच टाइप ऑफ डिफिकल्टीज वी आर फेसिंग ड्यूरिंग द कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर, दैट वी विल डिस्कस टुडे। तो आ जाते हैं टॉपिक पे, कन्वर्जन ऑफ अ गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर। राइट नाउ आई एम कंसीडरिंग वन सिंपल सर्किट। This is the battery, and through this battery, suppose high amount of electric current is flowing through this resistor R, and here battery of EMF E. Okay, so when current I is flowing through this resistance R, and if we want to measure this electric current, then we should connect one current meter in this circuit so that we can measure the amount of electric current flowing through this circuit. So if I connect galvanometer to measure this electric current in this circuit, then we should connect galvanometer in series with resistance R. Okay. Now current flowing through this circuit will be I dash. Here current flowing through resistance R, that is I. Now current flowing through this resistance R, that is I dash. Why? Because now we have connected galvanometer in series with resistance R. Why we have connected this galvanometer in series with resistance R? Because we want to find current passing through this resistance R. अगर इस resistance में से कितना current pass हो रहा है वो measure करना है, तो हमें instrument कहाँ पर connect कर देना चाहिए? Series में। Always current meters are connected in series. Always current meters are connected in series. Because what is the speciality of series connection? In series connection, current remains same. If you want to find amount of current passing through resistance R, then you should connect current meter in series. Therefore, current meters are always connected in series. Now, here current passing through resistance R is I dash. अब कितना current flow रहा है? I dash. पहले कितना current flow रहा था? I. ऐसा क्यों हुआ? Directly we can't use this galvanometer as an ammeter. Directly क्यों नहीं use कर सकते? क्या problem है? तो first problem that we cannot measure currents accurately when we connect galvanometer in series with resistance R. Directly we cannot measure accurate amount of current passing through the circuit. Why? Because before connecting galvanometer, what is the resistance of the circuit? That I am taking R. And suppose
internal resistance of the battery, that is negligible. So resistance of the circuit, that is R. And what amount of current is flowing? Current flowing through the circuit, that is I. Now in second case, after connecting galvanometer resistance of the circuit will become what is the resistance of the circuit now? Resistance of the galvanometer, that is G. Galvanometer है उसमें हमने कोयल वगैरह यूज़ की है तो उसका भी कुछ रेजिस्टेंस होगा. सो रेजिस्टेंस ऑफ दिस गैल्वेनोमीटर दैट इज जी. एंड हियर रेजिस्टेंस ऑफ रेजिस्टर कनेक्टेड इन सर्किट दैट इज आर. एंड दिस टू आर इन सीरीज एंड वी नो द फॉर्मूला फॉर सीरीज कनेक्शन आर वन प्लस आर टू. सो नाउ रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट दैट इज आर प्लस जी. टोटल रेजिस्टेंस क्या बना? आर प्लस जी. अब करंट कितना फ्लो हो रहा है? Now current flowing through the circuit, that is I dash. Here I is not equal to I dash. This is a condition. Because according to Ohm's law, V is equal to IR. So I is equal to V by R. If resistance is different, then amount of current flowing through the circuit will be different. पहले resistance क्या था? R. अब resistance बढ़ चुका है. तो एज रेजिस्टेंस इंक्रीजेस देन वॉट विल हैपन? अकॉर्डिंग टू ओम्स लॉ आई इज इक्वल टू वी बाय आर. एज रेजिस्टेंस इंक्रीजेस करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट डिक्रीजेस एंड वी कैन नॉट मेजर एक्यूरेट वैल्यू ऑफ करंट फ्लोइंग थ्रू द सर्किट. वी कैन नॉट मेजर एक्यूरेट वैल्यू ऑफ करंट फ्लोइंग थ्रू दिस रेजिस्टेंस आर. गैल्वेनोमीटर कनेक्ट करने से पहले करंट कुछ डिफरेंट फ्लो हो रहा था. गैल्वेनोमीटर कनेक्ट करने के बाद करंट डिफरेंट फ्लो हो रहा है पर हमें तो कौन सा करंट मेजर करना है? आई. क्योंकि जब हम सिर्फ रेजिस्टेंस कनेक्ट करते हैं तो कितना करंट फ्लो होता है वो हमें मेजर करना है. तो हम कोई मीटर लगा देते हैं और मीटर लगा देते हैं तो करंट चेंज हो जाता है. सो दिस डिफिकल्टी वी आर फेसिंग ड्यूरिंग द कन्वर्जन ऑफ अ गैल्वेनोमीटर इन टू एन एमीटर. ये एक प्रॉब्लम है. नाउ इफ यू वॉन्ट टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम देन what should be the value of G? G ki value kya select karni chahiye? Here value of G should be 0. If we minimize the resistance of galvanometer, then resistance of the circuit will remain R only. Ideally, or you can say theoretically, value of G should be 0. वैल्यू ऑफ जी शुड बी जीरो. मान लो कि रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर क्या हो जाए? जीरो. तो रेजिस्टेंस क्या बन जाएगा? आर. इफ रेजिस्टेंस विल रिमेन सेम देन सेम अमाउंट ऑफ करंट विल फ्लो थ्रू द सर्किट. तो ये एक पॉसिबिलिटी है कि गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस क्या कर दिया जाए? जीरो. बट दैट इज नॉट पॉसिबल. एवरी मटेरियल हैज सम रेजिस्टेंस. तो ये तो आइडियल कंडीशन हो गई. हम जी जीरो कर सकते नहीं हैं. तो प्रैक्टिकल सॉल्यूशन क्या बनेगा इसका? प्रैक्टिकली व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ जी? तो प्रैक्टिकली वैल्यू ऑफ जी शुड बी वेरी स्मॉल. जी टेंड्स टू जीरो. हियर वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर शुड बी वेरी स्मॉल. प्रैक्टिकली अगर हम इसका गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस मिनिमाइज कर दें तो टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट विल रिमेन सेम नियरली इक्वल टू आर. इफ यू मिनिमाइज द रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर देन टोटल रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट विल रिमेन सेम. अगर रेजिस्टेंस सेम रहेगा तो करंट भी सेम फ्लो होगा, राइट? सो प्रैक्टिकली वैल्यू ऑफ जी टेंड्स टू जीरो. When G tends to 0, then this resistance tends to R only. When resistance tends to R, then we can measure the value of current flowing through this R almost accurately. Almost accurately. Second difficulty which we are facing during the
कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर। चलो तो सेकंड डिफिकल्टी क्या बनेगी हमारी, दैट इज करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ माइक्रो एम्पियर। करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ माइक्रो एम्पियर, 10^-6 एम्पियर। हियर व्हाट डू यू मीन बाय करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर। मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट विच वी कैन पास सेफली थ्रू गिवन इंस्ट्रूमेंट इज कॉल्ड करंट कैपेसिटी ऑफ दैट इंस्ट्रूमेंट। मैक्सिमम वैल्यू ऑफ करंट विच वी कैन पास सेफली थ्रू गिवन इंस्ट्रूमेंट इज कॉल्ड करंट कैपेसिटी ऑफ गिवन इंस्ट्रूमेंट। हियर करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर दैट इज 10^-6 एम्पियर। इट मीन्स मैक्सिमम वी कैन पास 10^-6 एम्पियर करंट थ्रू दिस गैल्वेनोमीटर। एट द टाइम गैल्वेनोमीटर विल शो फुल डिफ्लेक्शन, ज़्यादा से ज़्यादा इतना फ्लो करवा सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा करंट फ्लो करवाने जाएंगे तो क्या होगा, दिस गैल्वेनोमीटर विल गेट डैमेज। तो डैमेज होने की पॉसिबिलिटी है, इंस्ट्रूमेंट खराब होने की पॉसिबिलिटी है। सो मैक्सिमम अमाउंट ऑफ करंट विच वी कैन पास थ्रू द गैल्वेनोमीटर दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ माइक्रो एम्पियर, दैट इज 10^-6 एम्पियर। अलग अलग इंस्ट्रूमेंट के लिए अलग अलग रहती है। तो जनरली गैल्वेनोमीटर की जो करंट कैपेसिटी होती है दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ माइक्रो एम्पियर, फ्यू माइक्रो एम्पियर्स। थर्ड डिफिकल्टी विच वी आर फेसिंग ड्यूरिंग द कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर, तीसरी कौन सी डिफिकल्टी है, तो थर्ड डिफिकल्टी दैट इज एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी। ये फॉर्मूला हम पढ़ चुके, अमाउंट ऑफ हीट रिलीज्ड इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी, दैट इज नथिंग बट जूल्स लॉ। व्हेन करंट I इज पासिंग थ्रू रेजिस्टेंस R फॉर टाइम t, देन अमाउंट ऑफ हीट रिलीज्ड थ्रू दैट रेजिस्टेंस इज आई स्क्वायर आर टी। इफ वी फ्लो लार्ज अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट थ्रू दिस रेजिस्टेंस देन लार्ज अमाउंट ऑफ हीट विल बी रिलीज्ड एंड ड्यू टू दैट व्हाट विल हैपन, द कॉइल ऑफ गैल्वेनोमीटर विल गेट बर्न, कॉइल ऑफ गैल्वेनोमीटर विल गेट बर्न। इफ लार्ज अमाउंट ऑफ करंट विल पास थ्रू द गैल्वेनोमीटर देन हियर कॉइल ऑफ गैल्वेनोमीटर विल गेट बर्न। अकॉर्डिंग टू दिस फॉर्मूला इफ लार्ज अमाउंट ऑफ करंट फ्लोज थ्रू द सर्किट देन व्हाट विल हैपन, लार्ज अमाउंट ऑफ हीट विल बी रिलीज्ड एंड कॉइल ऑफ गैल्वेनोमीटर विल गेट बर्न। सो दिस इज द थर्ड डिफिकल्टी विच वी आर फेसिंग ड्यूरिंग द कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर। तो पहली डिफिकल्टी क्या है कि जैसे ही हम गैल्वेनोमीटर को सीरीज में कनेक्ट करते हैं तो रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, तो रेजिस्टेंस बढ़ जाता है तो करंट जो फ्लो होना चाहिए वो करंट फ्लो होता नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन क्या बना, वी शुड मिनिमाइज द वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर। सेकेंड डिफिकल्टी दैट इज करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर, इट मीन्स वी कैन पास फ्यू माइक्रो एम्पियर करंट थ्रू द गैल्वेनोमीटर, नॉट मोर देन दैट। थर्ड डिफिकल्टी इफ वी ट्राई टू पास मोर अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट थ्रू द गैल्वेनोमीटर देन व्हाट विल हैपन, गैल्वेनोमीटर विल गेट डैमेज, तो गैल्वेनोमीटर खराब होने के चांसेस रहेंगे। ओके, ये सारी डिफिकल्टी है। अब इसका सॉल्यूशन क्या बने, हाउ कैन वी कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर, क्या मॉडिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, क्या चेंज करना चाहिए कि गैल्वेनोमीटर को हम एमीटर के फॉर्म में यूज़ कर सकें, कि हम गैल्वेनोमीटर से इलेक्ट्रिक करंट मेजर कर सकें। टू कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर वी शुड कनेक्ट संट इन पैरेलल विथ गैल्वेनोमीटर।
क्या करना चाहिए, गैल्वेनोमीटर के साथ पैरेलल में संट कनेक्ट करना चाहिए। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ संट, हाउ कैन वी डिफाइन संट? संट इज नथिंग बट स्मॉलेस्ट वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस कनेक्टेड इन पैरेलल विथ गैल्वेनोमीटर इज कॉल्ड संट। Smallest value of resistance connected in parallel with galvanometer is called shunt. Why we have connected smallest value of resistance in parallel with galvanometer? क्यों parallel में connect किया? Because we want to increase the current capacity of galvanometer. हमें सिर्फ इतना current थोड़ी flow करवाना है, right? अगर ज़्यादा current flow होगा तो galvanometer damage हो जाएगा। To overcome this difficulty, we have connected one resistance in parallel with this galvanometer. हम यहाँ पे जो galvanometer में जो coil use की है उसका resistance तो minimize कर सकते नहीं है, but practically, what is the solution? Value of galvanometer should be very small, G tends to zero. If you want to minimize the resistance of galvanometer, then you should connect smallest value of resistance in parallel with galvanometer. And you know that whenever two resistors are connected in parallel, then effective resistance is smaller than the smallest value of resistance connected in parallel. Iska effective resistance kya ban jayega? In dono resistance se bhi chota. Yes or no? Here, shunt S is very much small in comparison to resistance of galvanometer. This value of shunt should be very much less than the value of resistance of galvanometer. मतलब shunt की value बहुत छोटी होनी चाहिए. If S is very small in comparison to G, then effective resistance of these two will be very small. Effective resistance will be very small. मतलब गैल्वेनोमीटर के साथ जो संट कनेक्ट किया है मैंने पैरेलल में, उसकी वजह से इफेक्टिव रेजिस्टेंस तो बहुत छोटा हो जाएगा. इफ इफेक्टिव रेजिस्टेंस इज वेरी स्मॉल, देन रेजिस्टेंस ऑफ द सर्किट विल बी नियरली सेम, दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ आर. यस सर, इन दोनों का इफेक्टिव रेजिस्टेंस क्या बनेगा? जी इंटू एस अपॉन जी प्लस एस, राइट? तो अगर कोई रेजिस्टेंस कोई संट में पैरेलल में कनेक्ट कर दूं तो अब फॉर्मूला क्या बन जाएगा? आर प्लस जी इंटू एस अपॉन जी प्लस एस. नाउ जी एस अपॉन जी प्लस एस, दैट इज वेरी स्मॉल, इफेक्टिव रेजिस्टेंस इज वेरी स्मॉल, देन यू कैन नेग्लेक्ट जी एस अपॉन जी प्लस एस. इट मीन्स रेजिस्टेंस विल बी नियरली सेम. इफ रेजिस्टेंस इज सेम, देन सेम अमाउंट ऑफ करंट विल फ्लो थ्रू द सर्किट. इट मीन्स वी कैन मेजर ऑलमोस्ट एक्यूरेट वैल्यू ऑफ करंट using ammeter. Now, I want to solve second difficulty, that is current capacity of galvanometer. Current capacity of galvanometer, that is old current capacity, of galvanometer, that is IG. उसे क्या बोला जाता है? IG. That is the old current capacity of galvanometer. Now, new current capacity of galvanometer. That is I. Now, what amount of current I want to pass through this? That is I. Right? When two resistors are connected in parallel, then same amount of current will flow through them or different? डिफरेंट अमाउंट ऑफ करंट विल फ्लो. तो यहाँ से करंट डिवाइड होगा, राइट? दिस करंट आई विल गेट डिवाइडेड इन टू टू ब्रांचेस. नाउ वैल्यू ऑफ संट इज वेरी स्मॉल इन कंपेरिजन टू रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर. तो जहाँ पे रेजिस्टेंस कम है वहाँ से ज़्यादा करंट फ्लो होगा. इट मीन्स मेजोरिटी ऑफ द करंट विल पास थ्रू संट एंड वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट विल पास थ्रू द गैल्वेनोमीटर. Suppose IG amount of current passes through galvanometer. Kitna current flow ho raha? IG. That is the current capacity of galvanometer. And here, current flowing through
संट दैट इज आई एस, उसे क्या ले लेते हैं आई एस। टोटल करंट कितना आया आई, करंट डिवाइड हुआ गैल्वेनोमीटर से कितना पास हो रहा है आई जी, संट से कितना पास हो रहा है आई एस, क्या ठीक। सो नाउ द सॉल्यूशन ऑफ सेकंड डिफिकल्टी इज ऑल्सो अवेलेबल, ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई। क्या टोटल करंट जो आई फ्लो करवाना था वो भी फ्लो करवा सकते हैं, क्योंकि हमने क्या कनेक्ट कर दिया पैरेलल में संट, तो मेजोरिटी करंट कहां से फ्लो हो जाएगा संट में से। और वापस कितना मिलेगा आई, मतलब यहां से आया आई, गैल्वेनोमीटर से पास होगा आई जी, नीचे संट में से कितना फ्लो होगा आई एस, और रेजिस्टेंस में से तो क्या फ्लो होगा आई, के ठीक। नाउ थर्ड डिफिकल्टी दैट इज एच इज इक्वल टू आई स्क्वायर आर टी, इफ लार्ज अमाउंट ऑफ करंट विल फ्लो थ्रू द गैल्वेनोमीटर देन कॉइल ऑफ द गैल्वेनोमीटर विल गेट बर्न, व्हेन वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट इज फ्लोइंग थ्रू द गैल्वेनोमीटर एट द टाइम वी कैन प्रिवेंट दिस गैल्वेनोमीटर फ्रॉम द बर्निंग, करेक्ट। तो हम गैल्वेनोमीटर को बर्न होने से भी बचा सकते हैं, राइट तो ये प्रॉब्लम भी सॉल्व। चल ऑल द थ्री डिफिकल्टीज, वी गॉट द सॉल्यूशन ऑफ ऑल द थ्री डिफिकल्टीज, राइट ओके। नाउ आई वॉन्ट टू फाइंड वैल्यू ऑफ संट फ्रॉम दिस सर्किट, व्हाट शुड बी द वैल्यू ऑफ संट। सो इफ वी अप्लाई किरचॉफ्स फर्स्ट रूल एट जंक्शन ए, अप्लाइंग किरचॉफ्स फर्स्ट रूल एट जंक्शन ए, अकॉर्डिंग टू किरचॉफ्स फर्स्ट रूल अमाउंट ऑफ करंट एंटरिंग टू द जंक्शन इज इक्वल टू अमाउंट ऑफ करंट लिविंग द जंक्शन, व्हाट अमाउंट ऑफ करंट इज एंटरिंग इन टू द जंक्शन दैट इज आई, एंड अमाउंट ऑफ करंट लिविंग द जंक्शन दैट इज आई जी प्लस आई एस, सो आई इज इक्वल टू आई जी प्लस आई एस, करेक्ट। देयरफॉर आई एस इज इक्वल टू आई माइनस आई जी, करेक्ट इक्वेशन नंबर वन। नाउ व्हेन टू रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन पैरेलल देन व्हाट इज द स्पेशलिटी, पोटेंशियल डिफरेंस विल रिमेन सेम, सो व्हाट एवर इज द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस टू एंड्स ऑफ गैल्वेनोमीटर सेम इज द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस टू एंड्स ऑफ संट, सो व्हाट इज द पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस टू एंड्स ऑफ गैल्वेनोमीटर दैट इज आई इंटू आर, वी इज इक्वल टू आई आर, सो व्हाट अमाउंट ऑफ करंट इज फ्लोइंग थ्रू गैल्वेनोमीटर आई जी, आई जी जी इज इक्वल टू पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस संट, व्हाट अमाउंट ऑफ करंट इज फ्लोइंग थ्रू संट आई एस इंटू रेजिस्टेंस ऑफ संट दैट इज एस, therefore s is equal to gig upon is, shunt s is equal to gig upon is, this can be written as gig upon what is is from equation 1 i minus ig, i minus ig, correct। so shunt s is equal to GIG upon I minus IG. This is the formula of shunt. Equation number 2. What is G? That is the resistance of galvanometer. What is IG? That is the current capacity of galvanometer. What is I? That is the desired value of range of ammeter. That is desired value of current which we want to pass through the circuit. IG, that is the current capacity of गैल्वेनोमीटर, क्या ठीक। जनरली द रेजिस्टेंस ऑफ गैल्वेनोमीटर दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^2 ओम एंड आई जी दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ फ्यू माइक्रो एम्पियर, आई दैट इज द डिजायर्ड वैल्यू ऑफ करंट विच वी वॉन्ट टू पास, मतलब मान लो कि तुम्हें जो भी करंट पास करवाना है उसकी वैल्यू यहां पे सब्स्टिट्यूट कर दो देन यू विल गेट प्रॉपर वैल्यू ऑफ संट that you should connect in parallel with galvanometer to convert galvanometer into an
एमिटर। कैन वी कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमिटर डायरेक्टली? नो। कैन वी कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमिटर बाय कनेक्टिंग शंट इन पैरेलल विद गैल्वेनोमीटर? नो। वन मोर थिंग इज लेफ्ट, दैट इज द कैलिब्रेशन, कैलिब्रेशन ऑफ द स्केल। गैल्वेनोमीटर की जो स्केल है उसे कैलिब्रेट भी करना पड़ेगा। तुम लोग मिली एम्पियर की रेंज में चाहते हो तो मिली एम्पियर की रेंज में कैलिब्रेट करना पड़ेगा। माइक्रो एम्पियर में चाहते हो करंट तो माइक्रो एम्पियर में कैलिब्रेट करना पड़ेगा। अगर एम्पियर में चाहते हो तो एम्पियर में कैलिब्रेट करना पड़ेगा, राइट? सो थर्ड थिंग दैट इज द कैलिब्रेशन। बाय कनेक्टिंग शंट इन पैरेलल विद गैल्वेनोमीटर यू कैन फ्लो प्रॉपर वैल्यू ऑफ करंट थ्रू द सर्किट एंड आफ्टर कैलिब्रेशन गैल्वेनोमीटर विल बी कन्वर्टेड इनटू एन एमीटर। एक और चीज ले लेता हूँ, एमसीक्यू के लिए काम आएगी। इफ वी वांट टू इंक्रीज करंट कैपेसिटी ऑफ गैल्वेनोमीटर टू एन टाइम्स, देन वॉट शुड बी द वैल्यू ऑफ शंट? अगर मुझे करंट कैपेसिटी कितनी बनानी है, एन टाइम्स, मतलब उसमें से करंट कितना फ्लो हो सकता है, आई जी, पर मुझे आई जी से कितना गुना फ्लो करवाना है, एन टाइम्स आई जी। इट मीन्स आई शुड बी इक्वल टू एन टाइम्स आई जी। देन वॉट शुड बी द वैल्यू ऑफ शंट? शंट की वैल्यू क्या होनी चाहिए? तो शंट एस इज इक्वल टू जी आई जी अपॉन I, that is NIG minus IG. From denominator, what can we take common? IG, and IG, IG will get cancelled. So what will remain? G upon N minus 1. This is the formula of shunt. So S is equal to G upon N minus 1. Suppose you want to increase current capacity of galvanometer to 50 times. Kitna time badhana chahte ho? 50 times. Then N, that is 50. So shunt S should be equal to G upon 50 minus 1, that is 49. So value of shunt should be G upon 49, where G, that is the resistance of galvanometer. Kya conversion of galvanometer into ammeter clear hai? Conversion of a galvanometer into an ammeter. This way we can convert galvanometer into an ammeter. So ammeter is nothing but that is galvanometer. एमीटर और कुछ भी नहीं, गैल्वेनोमीटर है। कुछ मॉडिफिकेशंस की रिक्वायरमेंट होती है, वो मॉडिफिकेशन कर दें तो गैल्वेनोमीटर को किसकी तरह यूज़ किया जाता है, एमीटर की तरह। सो दिस वे वी कैन कन्वर्ट गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर। आई होप द कंसेप्ट ऑफ कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू एन एमीटर इज नाउ क्लियर टू यू। एकदम परफेक्ट, ओके। नेक्स्ट टाइम वी विल स्टडी अबाउट कन्वर्जन ऑफ गैल्वेनोमीटर इनटू अ वोल्टमीटर। नेक्स्ट टाइम गैल्वेनोमीटर को किस में कन्वर्ट करेंगे, वोल्टमीटर में। With this, I am ending today's lecture. मिलते हैं next lecture में, तब तक के लिए bye bye, thank you.